الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما قال الله تعالى في القرآن المجيد والقرآن الحميد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم فيغفر لكم ذنوبكم من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم الذين آمنوا وآجروا وجاهدوا في سبيل الله بالأموالهم وأنفسهم أعظم درجات عند الله وأولئك هم الفائزون يبشرهم ربهم برحمة ورضوان وجنات لهم فيها نعم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم سب طرح کی تعریف اس رب العزت کے لیے ہے جس نے زمین اور آسمان کو پیدا کیا اور ہمیں بسایا ہے اسی کے حمد و ثنا بیان کرتے ہیں وہی امالہ پالنہار ہے مشکل کشا ہے حاجت روا ہے اس کے سوا اور کوئی عبادت کے لائق نہیں اور اسی نے انسانوں کو رہنمائی کے لیے اپنے نبیوں کو محفوظ فرمایا ہے سارے نبیوں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی سلامتی نازل ہو خصوصیت کے ساتھ آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ کے سلامت نازل ہو میرے بزرگ اور عزیز دوستو چند خطبے سے آپ کے سامنے فضائل صحابہ کی چند قرآن حدیث کی روشنی میں باتیں رکھتے چلے آ رہا ہوں اس کے بعد آپ کے سامنے آج سے ہجرت کے متعلق اور چند باتیں رکھنا چاہتا ہوں اللہ تعالیٰ سننے اور سنانے والوں کو اس باتوں پر غور فکر کرتے ہوئے ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے ہجرت کا مفہوم یہ ہے کہ ایک چیز کو چھوڑ دینا یا منتقل کر دینا عرب کے لوگ اس کو مانتے تھے یعنی دار الکفر کو چھوڑ کر دار الاسلام میں چلے جانا یعنی جہاں پر اللہ کی نافرمانی ہو اس علاقے سے چھوڑ کر جہاں پر اللہ کی فرما برداری کیا جائے وہاں پر منتقل ہو جانا اس کو ہجرت کہتے ہیں یعنی شرعی اعتبار سے ہجرت سے مراد ہر ایسے کام کو چھوڑنا ہے جسے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے جس علاقے میں رہتے ہیں وہاں پر اللہ تعالیٰ جو منع کیا اگر وہ کام وہاں پر جاری ہے وہ غالب آنے لگا تو ایمان والے اپنے ایمان بچانے کے لیے وہاں سے نکلنا چاہیے ہجرت کی یہ تعریف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے بھی ملتی ہے
मुहाजिर वो है जो अल्लाह ताला के मना करदा कामों को छोड़ता है, यानी अल्लाह के जो अहकाम है उसमें बजा लाकर जिन कामों से रोका अल्लाह ताला ने उससे रुक जाता है। यानी इस हदीस से मालूम हुआ कि हिजरत बातनी और जाहिरी दोनों को कहते हैं, बातनी और जाहिरी दोनों हिजरतों को शामिल किया गया है। बातनी को हिजरत मकसूद यह है कि इंसान तमाम ऐसे काम को छोड़ दे जिन्हें शैतान और नफ्सानी ख्वाहिशात में को मुब्तला करना चाहता है, यानी जो भी काम जो भी चीज शैतान हमें नफ्सानी ख्वाहिशात में मुब्तला कर करवाना चाहता है उस काम को छोड़ देना है, यानी अल्लाह की मुती बन जाना, अल्लाह की फरमाबरदारी बन जाना और अल्लाह के गुलाम बन जाना। सीधा साधा बात है कि अल्लाह के गुलाम हम बननी चाहिए और किसी गुलाम नहीं बननी चाहिए। मेरे बुजुर्गान दीन बिरादरान इस्लाम, इस बात को नुक्ते नजर रखिए कि हम कलमा पढ़ने के बाद हम किसकी गुलामी करते हैं, किसकी गुलाम चाहते हैं। सिर्फ और सिर्फ अल्लाह और नबी की गुलामी होनी चाहिए और किसी की गुलामी नहीं होनी चाहिए, और शैतान की पैरवी से दूर होनी चाहिए, अपनी नफसानी ख्वाहिशात को कुचल देनी चाहिए। यानी नफसानी ख्वाहिशात को शैतान गलबा करने के लिए कोशिश करता रहता है, उसके साथ जिद्दोजिहाद कर अल्लाह के मुती बन जानी चाहिए, यानी अल्लाह के गुलाम में हो जानी चाहिए। और जाहिरी इज्जत से मकसूद यह है कि इंसान अपने दीन को कुफर और फितरों से बचाकर किसी ऐसी जगह पर चला जाए जहां वो अमल और इस्लामी तालीमात पर अमल कर सके, यानी जहां पर कुफर हो वहां से छोड़ करके अमन और अमान की जगह मुंतकिल हो जाना, वहां से चले जाना, उसी को हिजरत कहते हैं। दो चीजें हिजरत, पहली चीज है जो नफसानी ख्वाहिशात जो है शैतानी वलवला से निकल करे अल्लाह की मुती में अल्लाह की फरमाबरदारी में आने के लिए होनी चाहिए, एक हिजरत। दूसरी जो है यानी जाहिरी जो है एक इलाके से छोड़कर दूसरे इलाका, जहां पर कुफर हो उस इलाके को छोड़कर जहां पर अमन हो वहां पर चल जाना, उसको हिजरत कहा जाता है। ये है हिजरत का एक मुख्तसर का तारुफ। हिजरत के फजाइल में यानी हिजरत के दो अकसाम में से तरक वतन करना, गुनाह और ज्यादती को छोड़ देना, उनमें से दूसरी हिजरत अफजल यह है कि इसे रहमान अल्लाह ताला राजी हो जाए और नफ्स और शैतान की जो हौसला तंगी हो जाए, ये हिजरत का मफहूम है। हिजरत के फजाइल और उसके अजर और सवाब के मुताबिक कुरानी आयात और हदीस नबी मौजूद है। सबसे पहले ये कुरानी आयत आपके सामने रखा हूं, यह है उसका तर्जुमा कि वो लोग जिन्होंने हिजरत की और अपने घरों से निकाल दिए गए और जिन्हें मेरी राह में एजाज दी गई है और जिन्होंने जिहाद किया और शहीद किए गए हैं, जरूर जरूर उनके बुराइयां उनसे दूर कर दूंगा और यकीनन उन्हें उन जन्नतों में दाखिल करूंगा जिनके नीचे नहरें बह रही होगी। ये है सवाब अल्लाह की तरफ से और अल्लाह ताला ही के पास बेहतरीन सवाब मिलेगा। और जगह पर मैं अल्लाह सुभान व तआला ने जो आपके सामने तिलावत किया, अल्लज़ीना आमनू व हाजरू व जाहदु फी सबीलिल्लाह बि अमवालिहिम, सूरह तौबा की आयत है ये, जो लोग ईमान लाए और हिजरत की और अल्लाह की राह में अपने माल और अपनी जान से जिहाद किया और वो अल्लाह के यहाँ बहुत बड़ा मर्तबा वाले हैं और यही लोग मुराद पाने वाले हैं, इन्हें उनका रब खुशखबरी देता है अपनी रहमत की और रजामंदी की और जन्नतों की, उनके लिए वहां नियामतें हैं, वहां ये हमेशा रहने वाले हैं, अल्लाह के पास यकीनन बहुत बड़ा अजर है। यानी जो लोग अव्वलीन में जो ईमान ले आए हैं, जो मक्के में ईमान लाने के बाद उनके ऊपर तकलीफें मुसीबत आए, उसे सब्र और तहम्मुल के साथ जिंदगी गुजारे और वहां से हिजरत करने का जब हुक्म हुआ तो अल्लाह की रजामंदी के लिए वो हिजरत किए, यानी अपने माल भी छोड़ दिए और अपनी जान भी जिहाद करने के लिए तैयार हो गए, यही बहुत बड़ा मर्तबा पाने वाले हैं। यानी अल्लाह के नजर में सबसे बड़ा अव्वलीन जो है यही लोग पाने वाले हैं और उन्होंने सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की खुशनुदी के लिए काम किया है और अल्लाह ताला भी उनसे राजी हो चुका है और उनके लिए
बशारत है कि उनके लिए जन्नत तैयार रखा है और उन्हें वहां पर नियामतें हमेशा रहेंगे, वहां पर वो यकीनन बड़ा अजर मिलने वाला है उनके लिए। ये अल्लाह सुभान व तआला जो हिजरत की पहली अव्वली में उनके बारे में बताया। और आगे ये वो लोग थे जो मक्के में कमजोर थे, मक्के में बहुत ही कमजोर थे, जैसा कि हर नबी के जमाने में कमजोर लोग ही ईमान लाया करते थे, इसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी मक्के के लोगों के अंदर में कमजोर लोग ही इस्लाम कबूल किया था। अपने कौम में अखीर समझा जाते थे, यानी जो कौम थी वहां उसके अंदर में बहुत ही कमजोर समझा जाते थे। उन्होंने कई आजमाइश में मुब्तला होना पड़ा, यानी बहुत से आजमाइश उन पर आ चुकी थी। फिर उन्होंने हिजरत के जरिए से फितरों से छुटकारा पाने का मौका मिला है, यानी वहां से निकले, जब मक्का से जहां पर जुल्म हुआ करता था वहां से निकलकर मदीना तशरीफ ले आए, वहां पर उनको छुटकारा मिला है। चुनांचे उन्होंने अपना वतन, अपने घर वाले और अपने अमवाल को महज अल्लाह की रजामंदी के लिए छोड़कर आए थे, इसीलिए उनके मगफिरत की उसूल अल्लाह ताला ने उनके लिए बता दिया और मदीना मुनव्वरा में आ बसे के क्योंकि मोमिन की लड़ी में जल गए, यानी हार के अंदर में जम गए। जैसा कि एक हार होता है उसके अंदर मोतियां होते हैं, इसी तरीके से हिजरत करने वाले महाजरीन और अंसार ये दोनों का मिलाप ऐसा कर दिया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जैसा लड़ के अंदर में जैसे मोतियां रहते। फिर उन्होंने काफिरों के खिलाफ जिहाद किया और सबर और तहमील का मुजाहरा किया है। इन्हीं के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाता है कि इनके आमाल जाहिला के बाद अल्लाह ताला यकीनन उनके गुनाह माफ करने वाला है, यानी पहले जो जाहिलियत में जो भी गुनाह था उनका सब अल्लाह ताला ने माफ कर दिया है और कयामत के दिन उन पर रहम करने वाला है, यही अजर अजीम है। ये जो है तफसीर इब्ने कसीर, जो मशहूर तफसीर है, इसके अंदर में आपको तफसीर पूरा मिल जाएगा। और जब अल्लाह सुभान व तआला ने फरमाया कि वल्लज़ीना हाजरू फी सबीलिल्लाह सुम्मा खुतिलु औ मातु लियरज़ुकहुमुल्लाह रिज़्क़न हसना व इन्नल्लाह लहुवा खैरुर राज़िक़ीन, ये सूरह हज की आयत है। और जिन लोगों ने अल्लाह की राह में करके वतन किया, यानी उनके वतन छोड़ करके हिजरत किया है, फिर वो शहीद कर दिए गए, यानी छोड़ने के बाद में वो इस्लाम के लिए शहीद हो गए या वो वफात पा गए, आम वफात भी पा चुके हो, तो अल्लाह उन्हें बेहतरीन इज्जत अता फरमाएगा, यानी जन्नत के अंदर उनके लिए बेहतरीन इज्जत अता फरमाएगा। और बेशक अल्लाह ताला सबसे बेहतर रिज़्क़ देने वाला है, यानी राज़िक जो है सिर्फ अल्लाह ताला है। यानी हमारा ये ईमान और यकीन यही होना चाहिए कि रिज़्क़ का देने वाला सिर्फ अल्लाह ताला है और कोई हमारा राज़िक और मुश्किल कुशा कोई नहीं है। और ये अल्लाह ताला ने फरमाया जो शख्स अल्लाह की राह में वतन को छोड़ेगा वो जमीन में बहुत सी क़ियामगाह है फिर पाएगा, यानी जहां पर तंग दस्ती है वहां से निकल करके अल्लाह की जमीन वसी है, कहीं भी हिजरत कर सकते हैं। और मुफस्सरीन ने इस आयतों के बारे में भी यही कहा है। हज़रत उमर बिन अल आस रज़ी अल्लाह तआला का बयान है कि जब उनके दिल में अल्लाह ताला ने इस्लाम की मोहब्बत पैदा की, यानी उमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला का बयान है कि उन्होंने जब इस्लाम के मोहब्बत अल्लाह ताला ने उनके दिल में डाला पैदा किया है तो वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत में हाजिर हुए, यानी जब इस्लाम कबूल करने के लिए, और अर्ज की अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना हाथ आगे बढ़ाइए, मैं आपके हाथ में बैत करने वाला हूँ, यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आपके हाथ बढ़ाइए, मैं आपके हाथ में इस्लाम कबूल करने वाला हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्त मुबारक आगे बढ़ाया तो लोगों ने अपना हाथ पीछे खींच लिया, यानी उमर बिन आस हाथ पीछे खींच लिए, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी वजह पूछा तो तुमने क्यों ऐसा किया, उन्होंने कहा मैं बैत करने से पहले ये शर्त लगाना चाहता हूं, यानी बैत करने से पहले ये शर्त लगाना चाहता हूं कि अल्लाह ताला मेरे गुनाह यानी पिछले गुनाह माफ फरमा देगा या नहीं। सवाल कर रहे हैं कि मैं तो इस्लाम कबूल कर लूंगा लेकिन अब तक जितने मैंने गुनाह किया है कि अल्लाह ताला उसको माफ कर देगा, ये शर्त लगा रहे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाते हैं
क्या तुम्हें मालूम नहीं कि इस्लाम पिछले गुनाहों को खत्म कर देता है। जब इस्लाम कबूल करता है कोई बंदा, तो पिछले गुनाह जितने भी उससे साजिश हुए तो अल्लाह ताला उसको माफ फरमा देता है। उसके बाद हिजरत साबिका खताओं को मिटा देती है, यानी हिजरत करना, यानी ये जो कुफ्रस्तान से लेकर के दारुल इस्लाम में जाना, ये हिजरत करने से अल्लाह ताला क्या करता है, साबिका खताओं को यानी गलतियों को अल्लाह ताला मिटा देता है। उसके बाद तीसरी बात, और हज गुज़िश्ता कोताहियों को माफ कर देता है। यानी तीन बातें यहाँ पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाए कि जिसने इस्लाम कबूल किया उसके पिछले गुनाह सब अल्लाह ताला माफ कर देगा, पहली चीज है। दूसरा जो है, जो हिजरत किया है उसके पिछले जो जो खताएं हैं उसको अल्लाह ताला मिटा देता है, दूसरी है। तीसरा यह है कि हज करने की वजह से गुज़िश्ता कोताहियों को अल्लाह ताला माफ फरमा देता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू फाखा से फरमाते हैं कि तुम हिजरत जरूर करो, क्योंकि अजर और सवाब में इस जैसा कोई अमल नहीं है। यानी हिजरत करो, यानी जहां पर कुफ्रस्तान हो वहां से छोड़ करके दारुल इस्लाम में चले जाओ, ये सबसे अफजल अमल है। इसी तरीका से हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के बयान है कि एक मर्तबा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे दरियाफत फरमाया, क्या तुम्हें मालूम है कि मेरी उम्मत में से कौन लोग सबसे पहले जन्नत में दाखिल होंगे। यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवाल कर रहे हैं हजरत अब्दुल्ला बिन उमर से कि तुमको मालूम है सबसे पहले जन्नत में कौन लोग दाखिल होंगे। तो उन्होंने कहा, अल्लाह और उसके रसूल ज्यादा जानते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो मुहाजरीन होंगे, जिन लोगों ने हिजरत किया वो लोग सबसे पहले जन्नत में जाएंगे, जो कयामत के दिन जन्नत का दरवाजे पर आएंगे और दरवाजा खोलने की दरख्वास्त करेंगे। जन्नत के निगेबान फरिश्ते उनसे पूछेंगे, क्या तुम्हारा हिसाब हो चुका है? वो कहेंगे, हमारे किस अमल का हिसाब होता, हम तो सारी जिंदगी तलवारें अपने खंदों पर उठाकर अल्लाह के रास्ते में फिरते रहे, यहां तक के हमारा मौत आ चुका था। यानी वो लोग शहीद हो गए थे। फिर उनके लिए जन्नत का दरवाजा खोल दिया जाएगा और दूसरे लोगों के दाखिल होने से 40 साल पहले उसमें वो लोग दाखिल हो जाएंगे। यानी जन्नत में आम लोग जाने से पहले जो हिजरत किए वो लोग 40 साल पहले दाखिल हो जाएंगे। ये उन लोगों की फजीलत है, यानी जो हिजरत किए उनके बारे में। और हजरत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फखरा यानी गरीब लोग, फकीर लोग, फखरा मुहाजरीन यानी हिजरत करने वाले 500 साल पहले जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। ये जो है इब्ने माजा की हदीस है, गरीब लोग और मुहाजरीन जो 500 साल पहले जन्नत में दाखिल किए जाएंगे। पहले की जो हदीस थी वो मुस्लिम शरीफ की हदीस है। यानी कहने का मकसद यह है कि जिन लोगों ने हिजरत किया उन लोगों का मकाम और मर्तबा इन हदीसों से मालूम होता है। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर बिन अल आस रज़ी अल्लाह का बयान है कि एक दिन हम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे कि सूरज तुलु हुआ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत के रोज मेरी उम्मत के कुछ लोग आएंगे जिनका नूर सूरज की रोशनी की मानिंद होगा। हमने पूछा, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो कौन लोग होंगे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फखरा और मुहाजरीन होंगे। ये मुस्नद अहमद की हदीस है। यानी अजीजा ने गिरामी, आपने हिजरत की फजाइल में कुरानी आयत और हदीस नबी को समाअत फरमा रहे थे, इनसे यकीनन आपको अंदाजा होगा कि अल्लाह ताला के नजदीक हिजरत की क्या कदर और मंजिलत है और इस्लाम में उसका क्या मकाम है। यानी इन लोगों का मकाम ही कुछ अलग है हिजरत करने वालों का, अल्लाह ताला उनके लिए जन्नत में सबसे पहले दाखिल होने का भी मौका देगा। हिजरत कयामत तक बाकी रहेगी, ये जो हिजरत है कयामत तक बाकी रहेगी। जहां जहां कुफर रहेगा वहां से निकल कर दारुल इस्लाम में हिजरत करने का अल्लाह ताला ने दरवाजा खुला रखा, यह कयामत तक होता रहना चाहिए। हिजरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हयात मुबारक में भी सबसे पहले जो हिजरत किए उनके बारे में भी आने वाली है। यानी जबकि इसकी एक और तवज्जा की है कि वो ये है कि हिजरत की जो फजीलत फतह मक्का से पहले थी, यानी मक्का के लोग जब हिजरत किए थे और जिस तरह मुसलमानों ने
जुल्म और सितम बर्दाश्त करने के बाद इंतहाई खास हाली में हिजरत की वो फजीलत मक्का फतह होने के बाद खत्म हो गई है। यानी जो फजीलत थी, जो अव्वलीन जो हिजरत की है, उन लोगों की फजीलत ही कुछ और है। उसके बाद में जितने भी हिजरत करते हैं उनका मकाम और ही है। बाद इस्लाम गालिब हो गया और मुसलमान मजबूत और ताकतवर हो गए, जबकि फतह मक्का से पहले वो मजलूम और इंतहाई कमजोर थे। लिहाजा वो खास फजीलत वाली हिजरत तो इस हदीस के मुताबिक फतह मक्का के बाद खत्म हो गई। यानी जो फजीलत थी सहाबा कराम का, जो सबसे अव्वलीन में जो हिजरत किए उन लोगों का मकाम ही कुछ अलग है, वो वहां से खत्म हुई। उसके बाद में जितने भी हिजरत करेंगे उनका आम हिजरत का शुमार होगा। हिजरत का हुक्म कयामत तक बाकी रहेगा और कयामत तक जारी रहेगी, इसमें कोई शक व शुबा नहीं है। ये शरा मुस्लिम की हदीस है। यानी जो मुहाजिरीन थे, जो हिजरत किए, उन लोगों का जो फजीलत जो है अल्लाह के नजर में बहुत ही आला दर्जा है, इसका बराबर ही कोई नहीं हो सकते। और ये हिजरत जो है वो अल्लाह की रजामंदी के लिए की है। ये है एक हिजरत का एक पहलू। दूसरी हिजरत वो है कि अल्लाह ताला के रजामंदी के लिए अपनी नफसानी ख्वाहिशात को छोड़कर अल्लाह की मुती फरमाबरदारी बन जाए। यानी नफ्स एक कहता है और शरीयत एक कहती है, तो शरीयत के तरफ हिजरत करना ये भी हिजरत में एक शुमार है। यानी बातनी जो हिजरत है वो ये है कि अल्लाह की मुती बन जाए, फरमाबरदारी बन जाए, यानी अल्लाह के अहकाम पर अमल किया जाए, अल्लाह के अहकाम के खिलाफ जो है उसको छोड़ दिया जाए। यानी उस काम को छोड़कर इस काम को करना भी ये भी एक हिजरत है। ये नफसानी ख्वाहिशात को छोड़ने का ये बातनी हिजरत कहा जाता है। जाहिरी हिजरत जो है एक मकाम छोड़कर दूसरे मकाम पर जाना, ये बातनी हिजरत जो है जो अल्लाह के अहकाम के तरफ हिजरत करना, यानी कुफर से, शिर्क से और बिदत को छोड़ करके इस्लामी शरीयत के तरफ आना, ये भी एक हिजरत है। अल्लाह ताला हम लोगों को ऐसे हिजरत करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन वाकुर्दाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सुभानकल्लाहु वबिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका वअतूबु इलैक। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूल करीम अम्मा बाद। أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم। मेरे बुजुर्ग अजीज दोस्तों, सहाबा कराम की फजीलत, उनके अंदर में जिन लोगों ने हिजरत किया उन लोगों का मकाम अव्वली मकाम है। सहाबा कराम के अंदर जिन लोगों ने हिजरत किया है उनका मकाम ही कुछ अलग है। उसके बाद के जितने भी हिजरत किए उनका मकाम अलग है। यानी अल्लाह ताला ने जिनको जो जो मकाम दिया है उस मकाम को पहचानना जरूरी चीज है। नबियों का मकाम क्या है, सहाबा कराम का मकाम क्या है, ताबीईन का मकाम क्या है, तबे ताबीईन का मकाम क्या है, ये इस्लामी शरीयत के उसूल है। अगर उसको हम नहीं समझेंगे तो नबी को अल्लाह का मकाम दे देते, या सहाबी को नबी का मकाम दे देते, या और को सहाबी का मकाम दे देते। इसीलिए ये इस्लामी उसूल ये है कि अल्लाह का पहचान क्या है, अल्लाह का मकाम क्या है, अल्लाह का ताकत और कुव्वत क्या चीज है, इसको पहले पहचाननी चाहिए। उसी को रुबूबियत, उलूहियत, अस्मा सिफात कहते हैं। यानी अल्लाह का जो मकाम है उसमें किसी को शरीक ना ठहरा जाए। उसके बाद का मकाम जो है नबियों का मकाम क्या है, हर नबी का अलग अलग मकाम है। आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम क्या है उसको पहचानना चाहिए। अगर अल्लाह का मकाम अगर नबी को दे दिया तो भी शिर्क हो जाएगा, अगर किसी सहाबी को नबी का मकाम दे दिया तो भी शिर्क हो जाएगा। यानी शिर्क तौहीद, शिर्क रिसालत कहते हैं। तौहीद जो है अल्लाह के साथ किसी को बराबरी करना, शिर्क रिसालत उसको कहते हैं कि नबी का मकाम अगर किसी को दे दिया जाए तो शिर्क रिसालत कहते हैं। यानी अल्लाह के नबी का मकाम और किसी को देना ये भी बराबरी है, ऐसा नहीं करनी चाहिए। इसीलिए हर चीज का मकाम के लिए आपके सामने मुंतखब किया के सहाबा कराम का मकाम क्या है, अल्लाह ताला ने फरमाया सहाबा कराम का मकाम क्या है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरीके से बताया, तो उनका मकाम उनको देनी चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको उस चीज को समझकर हमारी जिंदगी संवारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। इन्नल्लाहु मलाइकातुहु यसल्लु अला नबी या अय्युहल लजीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लमु तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहिम वला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुल मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन वला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता
अला इब्राहिम वला आल इब्राहिम इन्नका हमीद मजीद आमीन।